सो गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं 10,000 रुपीज ऑफिस पीसी बिल्ड के बारे में, जिसमें हम लोगों ने लिया हुआ है 4 जम प्रोसेसर विद 8 GB रैम एंड एक गुड लुकिंग कैबिनेट एंड ये पीसी फुल ऑन फ्यूचर प्रूफ होने वाला है गाइस। अगर हम लोग पीसी पार्ट्स में बात करें तो हम लोगों ने लिया हुआ है इंटेल i3 4 जम प्रोसेसर जो आता है 2 कोर 4 थ्रेड्स के साथ, जिसके प्राइस है 1,000 रुपीज। एक सीपीयू फैन लिया हुआ है जिसके प्राइस है 400 रुपीज। मदरबोर्ड में हम लोगों ने लिया हुआ है जेब्रोनिक्स का i81 मदरबोर्ड जिसके प्राइस है अराउंड 2,500 रुपीज। रैम में हम लोगों ने ली हुई है 18 to 1 DDR3 1600 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली रैम जो आती है अराउंड 900 रुपीज। स्टोरेज में हम लोगों ने ली हुई है 500 GB की साटा SSD जिसके प्राइस है अराउंड 2,200 रुपीज। पावर सप्लाई में हमने जेब्रोनिक्स की 450 W पावर सप्लाई ली है जिसके प्राइस अराउंड 800 रुपीज। एटलास कैबिनेट में हम लोगों ने लिया हुआ है एंटी स्पोर्ट्स की गेमिंग कैबिनेट जिसकी एयर फ्लो काफी अच्छी एंड एक हमें एक प्री इंस्टॉल्ड फैन मिल जाएगा इस रियर में जिसके प्राइस अराउंड 2,000 रुपीज। एटलास टोटल पीसी की प्राइस होती है 9,600 रुपीज। थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग करके आप इस पीसी को अराउंड 8,500 तक भी ला सकते हो। प्रोडक्ट की फुल डिटेल्स एंड लिंक डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।